ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କ ରଥଯାତ୍ରା ଉତ୍ସବର କଥା ଗୋଟିଏ ପରେ ଗୋଟିଏ ତଥ୍ୟ ଆଉ ତତ୍ତ୍ୱକୁ ଆମେ ଆପଣମାନଙ୍କ ନିକଟରେ ତୋଳି ଧରିଛୁ। ସେଇ ନ୍ୟାୟରେ ଆଜିର ଏହି ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଅଧ୍ୟାୟଟି ପ୍ରସ୍ତୁତ ରଖିଛି ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ନୀଳଚକ୍ର ବାନାକୁ ଚାହିଁ। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ଓଡ଼ିଆ ଜାତିର ଆରାଧ୍ୟ ଦେବତା ମହାପ୍ରଭୁ ଶ୍ରୀଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ଶ୍ରୀଚରଣ ତଳେ ଅନନ୍ତକୋଟି ପ୍ରଣିପାତ ପୂର୍ବକ ଆମ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଉପସ୍ଥାପନା ରଥଯାତ୍ରା ମହା ଉତ୍ସବକୁ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛୁ। ସର୍ଜନ, ଆଜିକାର ବିଷୟବସ୍ତୁରେ ରହିଛି ନୀଳଚକ୍ର ଉପରେ ପତିତ ପାବନ ବାନା ବା ନୀଳଚକ୍ରରେ ପତିତ ପାବନ ବାନା। ରଥଯାତ୍ରା ମହା ଉତ୍ସବର ପ୍ରତିଟି ଅଧ୍ୟାୟ ଆପଣଙ୍କୁ ଅପେକ୍ଷା ରଖିଛି ଏବଂ ଆପଣମାନେ ମଧ୍ୟ ଅପେକ୍ଷା ରଖିଛନ୍ତି। ଏହାରି ଭିତରେ ଶ୍ରୀଜଗନ୍ନାଥ ସଂସ୍କୃତିରେ ରହିଥିବା ଅନେକ ରହସ୍ୟମୟ କଥା, ଅନେକ ରହସ୍ୟମୟ ବାର୍ତ୍ତା ଏବଂ ଭକ୍ତି ଭାବନାର ଡୋରି ଏବଂ ଭକ୍ତଙ୍କର ଜୀବନର କଥା, ସେ ଗୀତଗୋବିନ୍ଦ ଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ଆଡ଼ପ ମଣ୍ଡପର କଥା, ନୀଳଚକ୍ରର ବାନା ଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କ ରଥଯାତ୍ରା ଉତ୍ସବର କଥା, ଗୋଟିଏ ପରେ ଗୋଟିଏ ତଥ୍ୟ ଆଉ ତତ୍ତ୍ୱକୁ ଆମେ ଆପଣମାନଙ୍କ ନିକଟରେ ତୋଳି ଧରିଛୁ। ସେଇ ନ୍ୟାୟରେ ଆଜିର ଏହି ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଅଧ୍ୟାୟଟି ପ୍ରସ୍ତୁତ ରଖିଛି ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ନୀଳଚକ୍ର ବାନାକୁ ଚାହିଁ। ଶ୍ରୀଜଗନ୍ନାଥ ସଂସ୍କୃତିରେ ନୀଳଚକ୍ର ବାନା ଉପରେ ରାଶି ରାଶି ସାହିତ୍ୟ କବିତା ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଛି। ଆମ ସହିତ ଏହି ଆଲୋଚନାରେ ଯୋଗ ଦେଇଛନ୍ତି ଓଡ଼ିଶାର ଶ୍ରୀଜଗନ୍ନାଥ ସଂସ୍କୃତିର ଜଣେ ବରିଷ୍ଠ ବ୍ୟାଖ୍ୟାକାର, ଶ୍ରୀଜଗନ୍ନାଥ ସଂସ୍କୃତି ଗବେଷକ, ବହୁବିଧ ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟରେ କୁଳପତି ଭାବରେ ଯୋଗ ଦେଇଥିବା ପ୍ରଫେସର ଡକ୍ଟର ହରେକୃଷ୍ଣ ଶତପଥୀ ମହୋଦୟଙ୍କୁ ଆଜ୍ଞା ପ୍ରଣାମ। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ନୀଳଚକ୍ର ବାନା ଉପରେ ପତିତ ପାବନ ବାନା, ନୀଳଚକ୍ର ନେତ ବା ନୀଳଚକ୍ର ଉପରେ ପତିତ ପାବନ ବାନା, ଆପଣମାନେ ଟିକେ ଭାବିଲେ ବଡ଼ଦାଣ୍ଡ ଉପରେ ଭକ୍ତଟିଏ ପହଞ୍ଚିଛି, ବଡ଼ଦାଣ୍ଡକୁ ଛୁଇଁ ନାହିଁ, ଅଠର ନଳାରେ ପାଦ ଦେଇଛି, ମୁଣ୍ଡ ଟେକି ଚାହିଁଦେଲା ଉପରକୁ ବେଳକୁ ନୀଳଚକ୍ର ଉପରେ ଲହରାଇତ ପତିତ ପାବନ ବାନା, ଆସ ଆସ ବୋଲି ଡାକୁଛି ଉପେନ୍ଦ୍ର ଭଞ୍ଜ ଉଦାତ କଣ୍ଠରେ ଗାଇ ଉଠିଲେ, ଏ ନୀଳ ନଗ ନଗରୀକୁ ଆସ ଭଲ କରିବା, ଏ ନୀଳ ନଗ ନଗରୀକୁ ଆସ ଭଲ କରିବା। ଏ ପତିତ ପାବନ ବାନା ସାମ୍ୟ ମୈତ୍ରୀ ପ୍ରୀତିର କୀର୍ତ୍ତିକୁ ଉଡ଼ଉଛି। ଆଉ ନୀଳଚକ୍ର, ଏ ଚକ୍ରଟି କ'ଣ, ଏ ଚକ୍ରର ରହସ୍ୟ କ'ଣ, ଏ ଚକ୍ରଟିରେ ଥିବା ଅଷ୍ଟଧାତୁ ଖଚିତ ହୋଇଥିବା ଏ ନୀଳଚକ୍ର, ଏହାରି ଉପରେ ପତିତ ପାବନ ବାନା କାହିଁକି ରହିଲେ, ଏବଂ ଯେଉଁ ନୀଳଚକ୍ର ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ହାତରେ ସୁଦର୍ଶନ ଭାବରେ ଧାରଣ କରୁଛନ୍ତି କାଳେ କୁହାଯାଏ, ସେହି ସୁଦର୍ଶନ ଶ୍ରୀବତ୍ସଖଣ୍ଡଶାଳାର ମସ୍ତକ ମଣ୍ଡନ କରି ନୀଳଚକ୍ର ଭାବରେ ଖ୍ୟାତି କରୁଛି। ଆଉ ବଡ଼ଦାଣ୍ଡରେ ପହଞ୍ଚିଥିବା ଭକ୍ତଟିଏ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ ନକରୁ ନକରୁ ନୀଳଚକ୍ର ଉପରକୁ ଚାହିଁ ଦେଇ ଆଖିରୁ ଅସରନ୍ତି ଲୁହ ଝରିଯାଏ, କାଳିଆ ଏଇଠି ପ୍ରଣାମ କରୁଛି ରେ କାଳିଆ, ଭକ୍ତର ଭାବନା କେତେ ଉଦ୍ବେଳିତ ହେଇଯାଏ। ଆଜି ଜାଣିବା ସେଇ ନୀଳଚକ୍ରର ମହାତ୍ମ୍ୟ ଗାଥା ଆଉ ତଥ୍ୟକୁ। ସାର୍, ନୀଳଚକ୍ର, ଏ ନୀଳଚକ୍ରର ରହସ୍ୟ କ'ଣ, ଅଷ୍ଟଧାତୁରେ ନିର୍ମିତ କେଉଁ କେଉଁ ଧାତୁ ଏହା ସହିତ ଜଡ଼ିତ ହୋଇଛି, ଏବଂ ତା ଉପରେ ଥିବା ପତିତ ପାବନ ବାନା ଫରଫର ହୋଇ ଉଡ଼ୁଛି, ଶ୍ରୀଜଗନ୍ନାଥ ସଂସ୍କୃତିର ଏହାର ବୈଶିଷ୍ଟ୍ୟ। ଶ୍ରୀ ଜଗନ୍ନାଥ ମନ୍ଦିରର ପୁରା ଶୀର୍ଷ ଦେଶରେ ଯେଉଁ ନୀଳଚକ୍ର ରହିଛି ତାର ଉପରେ ପତିତ ପାବନ ବାନା ଉଡ଼ୁଥାଏ। ଆପଣ ଯାହା କହିଲେ ଯେ ଯେତେବେଳେ ପୁରୁଷୋତ୍ତମ କ୍ଷେତ୍ରକୁ ଯେଉଁମାନେ ପ୍ରବେଶ କରନ୍ତି, ଆବାଳ ବୃଦ୍ଧ ବନିତା ସମସ୍ତ ଭକ୍ତ, ତାଙ୍କର ଦୃଷ୍ଟି ପ୍ରଥମେ ନୀଳଚକ୍ର ଏବଂ ତାର ଉପରେ ଉଡ଼ୁଥିବା ପତିତ ପାବନ ବାନା ଉପରେ ପଡ଼ିଥାଏ। ଶ୍ରୀଜଗନ୍ନାଥ ଧର୍ମ, ଦର୍ଶନ, ସଂସ୍କୃତି, ପରମ୍ପରା ଏବଂ ଐତିହ୍ୟର ସମସ୍ତ ତଥ୍ୟ ଏବଂ ତତ୍ତ୍ୱକୁ ନେଇକରି ଏ ନୀଳଚକ୍ର ବାନା ଏବଂ ଏ ନୀଳଚକ୍ର ଆମ ନିକଟରେ ଆବିର୍ଭୂତ ହୋଇଥାନ୍ତି। ଭଗବାନଙ୍କର ଦିବ୍ୟ ଆୟୁଧ ହେଉଛନ୍ତି ଯାହା କହିଲେ ସୁଦର୍ଶନ ବା ଚକ୍ର। ଯେଉଁ ଚକ୍ରକୁ ଆୟୁଧ କରିକିରି ସେ ଅସତ୍ୟ ଉପରେ ସତ୍ୟର ବିଜୟ କରିଥିଲେ, ଅଧର୍ମ ଉପରେ ଧର୍ମର ବିଜୟ କରିଥିଲେ, ଏବଂ ସେ ସର୍ବତ୍ର ଯେଉଁଠି ଅଶାନ୍ତି ଉପରେ ଶାନ୍ତିର ମଧ୍ୟ ବିଜୟ କରିଥିଲେ ଏବଂ ମୈତ୍ରୀର ମଧ୍ୟ ସେଠି ବିଜୟ କରିଥିଲେ। ତେଣୁ ସେହି ଶାନ୍ତି, ମୈତ୍ରୀ, ସତ୍ୟ, ଧର୍ମ ଏବଂ ଚେତନାର ଯେଉଁ ପତାକା, ନୀଳ ଚକ୍ରେ ହୋ ଦେଖ ଉଡ଼ୁଛି ବାନା,
पतित पावन नामटी जार ना पतित पावन ये बाना देखा जाय थाय पांचकोश पर्यंत तेणु पांचकोश ओडिशार संस्कृति होची अतिथि देवो भव आलिंगन करिबा आस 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 जहाँ कहते पताका अंचल चंचल डाके पापिंकु अबा ए नील नगन गरीकु आस भल करिबा मनीषर दिव्य चेतना जागरण करिबा उद्देश्य रे आज नीलचक्र उपरे जो पतित पावन बाना उड़ुचंती से डाकुचंती आस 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 जदि हृदय रे किछि कालिमा रहिछि किछि कलमस रहिछि किछि पाप रहिछि किछि दुश्चिंता रहिछि ए सबु गुडीक मेंटि जीव सबु गुडीक मिटि जीव एही पुरुषोत्तम क्षेत्र रे पाद देले एवं से नीलचक्र समस्तंकु डाकुचंती आवाहन करिकरि आ त भगवान जगन्नाथ डाकुचंती नीलचक्र जो कथा कहले नीलचक्र एथिरे जो अष्ट धातु रहिछि एवं यार महत्व मु सामान्य सूचना देबा पई चाहूछि नीलचक्र चक्र तो नीलचक्र अर्थात नीलाचल रे विराजमान जो पुरुषोत्तम क्षेत्र जहाँ को स्कंद पुराण रे नीलगिरी कथा कह सेठी जो चक्र रही चक्रर नाम होची नीलचक्र एवं जो आठ गोटी धातु अष्ट धातु रे निर्मित तेणु अष्ट धातु रे निर्मित हले यार वास्तु दृष्टि वैज्ञानिक दृष्टि बहुत महत्व रही जो सब आपणकर अति शीर्ष स्थान रही वज्रपात इत्यादि केवे देखा देनी केते बेले नीलचक्र तलकू पड़ जाती तोफान रे पुणी तांको निया जाई 1595 थरे पड़ी 1693 ख्रीष्टाब्दरे थरे पड़ी एवं तांको आमे नहीं उपरे रखी देचु किंतु वज्रपात बिजुली एगुड़िक लगे ना कारण अष्ट धातु होची अधा लुहा लौह तापरे सुना रूपा कांस्य आपणकर रंगा दस्ता पीतल निकेल यही भाव जो आठ धातु ये आठ धातु एवं यार जो उच्चता मंदिर उच्चता होची आपणकर बड़दाण्डरु 214 फुट एवं जो अरुणाखंब बा अंतर्वेदी अरुणाखंबर उच्चता जेतिकी 33 फुट अंतर्वेदीर उच्चता मध्य से 33 फुट तेणु से अंतर्वेदी मंदिर उच्चता होची 181 फुट एवं तापर यार उच्चता होची आपणकर 11 फुट 7 इंच एवं यार व्यास जोटा होची ये होची 7 फुट एवं प्रत्येक अरर दैर्घ्य होची 1 फुट 11 इंच एवं ये जो आठ गोटी अर रही ये अष्ट धातु निर्मित चक्र रे आठटी जो अर रही से आठटी अरर मध्य विशेषत्व रही आपण स्कंद पुराण को जदि अनुसंधान करिवे जानिबे ये समग्र श्रीक्षेत्र एवं अंतर्वेदी रक्षणार्थम शक्तौ अष्टा अष्टौ शक्तयः प्रकल्पिताः आठटी शक्ति से होचंती माँ विमला मंगला सर्वमंगला अर्धासिनी आलंबा मरीचिका इत्यादि जो सब आठ शक्ति तेणु ये आठटी अर उपरे रहिकरि सूचाई दउचंती जे श्रीक्षेत्रंकर अंतर्वेदी सर्वदा सुरक्षित गोटे अर गोटे शक्तिर मंगलांकर सर्वमंगलांकर कालरात्रिंकर चंडींकर ये सब ये आठटी शक्ति एवं जो अष्ट शंभुर मध्य परिकल्पना करा जाइछि ताहा मध्य से जा दे जा सृष्टि सृष्टु रात्या बहति विधिहूतम जा हबेर जा चौहत्री जे द्वे कालम विदत्त सेठी चंद्र अच्छा सूर्य अच्छा भूमि अच्छा आप अच्छा अनल अच्छा वायु अच्छा मन अच्छा बुद्धि अच्छा सबू जो गीतार जो अष्ट प्रकृतिर कथा कह जा भूमि रापो नलो वायु खंग मन बुद्धि रे वच अहंकार इति अंगे भिन्ना प्रकृतिरष्टदा तेणु यही आठ तत्व को नहीं अष्ट दिक्पाल चारिआड़े जमी आठटी जगि था सेमती मंदिर को जगि रही नीलचक्र एवं से गोटे महत्व होलचक्र मध्यम जिते बड़े यार सेवा करती पतित पावन बाना को बांधती जो मैंने से मैंने होंगे गरुड़ सेवक व चुनारा सेवा से उपरे चढ़ी जिते बड़े बांधती पताकाट को बांधती सेते बड़े से कही था जे हे महाप्रभु तुम्हें ये समग्र विश्ववासी को कारण से जगतर नाथ समग्र विश्ववासी को शंखरे पुराई ये चक्र अड़ुआल तुम्हें रक्षा करेणु चक्र को दर्शन करदे प्रत्येक भक्त
निजे निजे भावि जाए जे मु ए संसार रे सुरक्षित मोर समस्त भवताप एवं पाप आंकर दर्शन रे दूरित होई जीव एवं ये जेभली भाव रे डाकुचंती मते ये जो स्नेह श्रद्धा आदर एवं मैत्री प्रीति रे डाकुचंती से होची सही मैत्री प्रीति रो एक पताका वैजयंती एवं सेथि पई आपण देखिबे प्रति एकादशी रे आप ये महादीप उठी थाए असत बानार शीर्षक उठी थाए असतोमा सद्गमयो तमसोमा ज्योतिर्गमयो मृत्युर्मा अमृतम गमय मते मृत्युरु अमृत आड़ को नहीं जाओ से डाकुचंती जे तुम्हें मृत्युर तुम्हें संतान नुहे सुरुगंतु विश्वे अमृतस्य पुत्रा तुम्हें अंधकार आच्छन्न हो सबुदिन रही पारिब नाही तुम्हें हूँ आलोकर संतान चली आस ये ए नील नग नगरी को आस भल कर जीवन एक अस्तराग को निर्वापित करी सते जेपरी नीलचक्र बाना मुक्तिर मार्ग को प्रशस्त करुचे कालियार कि लीला आज्ञा ए नीलचक्र बाना साम्य मैत्री प्रीतिर मंत्र को उद्घोषण करुचे नीलचक्र तले के करिब वास के देखिब नीला चले नृत्य रास बोली हरि हरि से प्रेम भिकारी बोली हरि हरि से प्रेम भिकारी पराण पुलके तेजीब निश्वास मो जीवनर अंतिम अस्तराग निर्वापित होगा पूर्वर कालियारे तोर नीलचक्र बाना को दर्शन करी सते जेपरी कोटि कैवल्य निधि पाइगला पर मु आकांक्षा करूथा ये नीलचक्र नील संस्कृति श्री जगन्नाथ संस्कृति होची नीलमय संस्कृति महाप्रभु जो पहाड़ उपरे बसी से पहाड़र नाम है नील शैल एवं जो क्षेत्र उपरे बसी से कंदरर नाम है नीलाद्री कंदर एवं महाप्रभु होउचंती नीलाचल निवासी दारु ब्रह्म श्री जगन्नाथ मंदिर शीर्षरे मध्य जो अष्ट धातु खचित चक्र के विजयर केन्द्रीभूत करुची ताहा मध्य नीलचक्र समुद्रर रंग मध्य नील समुद्र आकाशर रंग मध्य नील सबुकिछि रंगमय सबुकिछि भक्तिमय एवं सबुकिछि वार्ता देउची नीलर वार्ता एई नील वार्ता भितरे शीर्ष उपरे पतित पावन बाना उडुचंती आमे पतित पावन बाना संपर्क रे जानिबु डॉक्टर सत्पदी आपणक ठारु बुझिबाकु जानिबु नीलचक्र उपरे पतित पावन बाना ये पतित मानक पावन करुचि ए बाना जहाँ साधारण भाषा रे से पतित पावनर महत्व कौन एवं से बानाटी ता उपरे काहि ए प्रसंग रे आपण कहुतिले वर्तमान जे ओडिया कवि माने खूब सुंदर भाव रे कहिसेंती जेंति कवि सम्राट उपेन्द्र भंज ठीक से हीपरी भाव में आउ दु जन कवि अच्छा से होंगे जड़े गौरचरण अधिकारी आउ जड़े होनमाली दास कहते आस आस बोली पात की मानकू डाकुअी पोरा संगात नत दोज बर उड़े फर फर उड़ाई देउची भव जातना सते जमती समस्तंकर जमती भागवत रे कुआ जाइची भगवान को निकट रे जदि तुम्हें नृत्य करिवो नृत्यताम श्रीपते रग्रे ताल लय समन्वित उड्डी अंते शरीरस्ता सर्वे पातक पक्षिण जदि नृत्य करिवो ठीक सही भली भाव रे तुम्हें जदि पताका को दर्शन करदेव समस्त भव जातना आध्यात्मिक आदि दैविक आदि भौतिक जिते दुख रही जेते मनस्ताप पश्चाताप जेते रही जहाँ किसी रही आमर मनरे अवसाद विषाद सबू दूर हो जाए पुणी से कहते पांच कोश जाए जने देखा जाए दर्शने कलुष हुई चुना चौदह ब्रह्मांड करो तांकरीला संखना भी खेत्रे विचित्र सीना ये चौदह ब्रह्मांड रजिए होचंती कर्ता जगत कर्ता जगत नियंता जगत हर्ता जगत रक्षा कर्ता परम पिता से होचंती परम ब्रह्म स्वरूप जहाँ कहते पुरुषोत्तम परम ब्रह्म से सच्चिदानंद स्वरूप नित्य शुद्ध बुद्ध मुक्त परम चैतन्य परम पिता तांकर अद्भुत लीला से समस्त मनरे आज निरानंद को दुख को आज दूर कर दे कि आनंद एवं उत्साह नीलचक्र पांचकोश को देखा जाऊँगी जहाँ कवि कहले
जे पांच कोशरु मनीषर मनरे गोटे आसीगला गोटे उत्साह आसीगला एवं गोटे आध्यात्मिक भावना आसीगला जे सते जेमिति मु एभळी एक क्षेत्र को मते आमंत्रण करा जाउची अतिथि देवो भव पुरी क्षेत्र संपूर्ण जगन्नाथ होउचंती जहार मुख्य प्रतिष्ठात्र देवता क्षेत्रर जे अधिपति से डाकुचंती आस आस जे घरर मालिक जेतेबेले आमे डाकिबु पाछोटी नै चली जिबु जो अतिथि आसीथिबे से अति आनंदर चली जिबे एवं जहा किछि आमे दबु से आनंदर ग्रहण करदेबे भगवान सिटी परम कारुणिक करुणा वरुणालय से कृपा पारावार सदल जलद श्रेणी रुचिरो से कृपार पारावार समुद्र से अपेक्षा करिचंति आस मु आशीर्वाद देवी गीतारे कहिचंति अपिचेते सुदुराचारो भजति मा मनन्न भाग साधुरे वसवंतव्यो सम्यक व्यवसितो हि सः जदि किछि दुराचार हो जाइछि टू एयर इज ह्यूमान मनीष ही भूल करे भूल तो करिबो बोलिकिनि ताकु विवेक शक्ति दिया जाइछि तेणु से बेक बल ठीक करा चल तेणु कहते कि व्यस्त हबार ना कि कलमस हो जा पाप हो जाप रही कि संताप रही आस आस तुम्हें अपिचेत सुदुराचारु भजते माँ मनन्न भाग तुम्हें नीलचक्र को खाली तुम्हें दर्शन कर दि एवं तुम्हें पुरुषोत्तम क्षेत्र को आस एवं नीलचक्र डाक आणुची मंदिर भितर को गृह भितर को देवालय मध्य जितेबले दर्शन करदे से बड़े कहते बनमाली दास जे आउ जने अति सुंदर भाव रे कोडिया कवि दाना कना पछे मना हे उमोते नील चक्र बाना चाही सुखी हे युथिबी अखिल पति हे निर्दय होई बनाही महाप्रभु आनंद रे मु आसिकरी एटे सुखी होतिबी आनंद रे गड़ी जाउथिबी ए सरधा बाली रे बड़ दांडर बाली रे मु गड़ी जाउथिबी तुमर ए सिंह द्वार रे जो अरुण चकड़ा रही सेठे मु गड़ी जाउथिबी बाईस पाच रे गड़ी जाउथिबी मु किते आनंद पाउथिबी एवं सेई आनंद रे सेई बनमाली दास आउथरे कहिचंदी अंजलि रे जल घेनी पीउथिबी बड़कड़ करी बसन सचिपति पद तुच्छ मणिबी हेले तुम्भ सन्निधान जीवन रे सचिपति पद मध्य एते उच्च नुहे तुच्छ मु मणिबी हे प्रभु तुमर ए पताका रे तुम्हें जो मत डाकी आनिल मु तुमर जदि सन्निधान पाइगली ताहले मु जीवन को अत्यंत भाग्यवान मन करिबी तेणु नीलचक्र होची गोटे जिनस आपड़ देखु गोटे घरे आम जेते देखुचु जे प्रत्येक गृहस्थ आम जेते जाऊ जन को आतिथ्यर सर्वश्रेष्ठ सम्मान दवापाई आतिथ्यतार जो ओडिशा होची अतिथि देव भव स्कंद पुराण रे ओडिशार अतिथि प्रवणता भारत वर्ष रे बा विश्व रे केउठि नाही एक कथा प्रतिपादन करा जायछि अन्यान्य पुराण रे कुआ जायछि उत्कलस्य सबो देशो देशो नास्ति महितळे जतेबेले आम घर को किए आसुचंती आमे तांकु जतेबेले सर्वश्रेष्ठ सम्मान दबा को चाहु आमे घरु बाहरि आसे तांको गाड़ी पर्यंत बा से घरे आमर पाद देबा कसिबा पूर्वरु आमे तांको पाछोटी आनि खाउ सेमती आज जगन्नाथ गदा नीले चक्री पतती से जो नीला चक्र रे जो बाना ता द्वारा से डाकुचंती आस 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 आलिंगन करिया से डाकुचंती तेणु ये होची नीलचक्र बानार एक महत्व एवं नीलचक्र बाना एभली भाव रे समस्त को आज आनंद दबापाई समस्त मनरु विषाद एवं अवसाद को दूर कर देकरी आनंद रे तांको आज कोले नबापाई ये नीलचक्र उपरे बाना उड़ुची आउ जो कथाटी कहिले जे सुदर्शन जी होती स्तंभाकार अपूर्व माकृति धरम से बंदे चक्र सुदर्शनम प्रभु जगन्नाथ से दिव्यायुधम से प्रभु जगन्नाथंकर ये दिव्य आयुध से चक्र होती गोलाकार किंतु ये होती स्तंभाकार सर से चक्र आई चक्र यार भितर सामंजस्य कौन जदि बा से चक्र तार दुईटी आस्थान को कहीं अधिकरण कर जे स्तंभाकृति जदि महाप्रभु निकट में रहिले सहित गुंडीचा यात्रा को आसुचंती सहित जमीती आड़प मंडप को आसुचंती रथयात्रे आसुचंती स्नान स्नान सहित आसुचंती पुनी नीलचक्र बाना हो नीलचक्र होई मंदिर शीर्ष से श्रीमंडन करुचंती ये तो एक अद्भुत विचार महाप्रभु कहीं रखिले यार कारण नीलचक्र
चक्रसेव्य नृपो सेव्य भगवान जी महत्व भक्त निकटरे दिव्य आयुधर महत्व से भगवान कौनसी जन्मरे कौनसी कार्य करिपारिनांती जो कार्यपाई से धरावतरण करिथांती जदा जदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति अभ्युत्थानम धर्मस्य तदात्मानम सुजाम्यहम् परित्राणाय साधुनाम विनाशाय च दुष्कृताम् धर्म संस्थापनार्थाय शंभवामि जुगे जुगे जो विशिष्ट उद्देश्य नहीं ये धरावतरण करिथांती से उद्देश्य को साधन करने आभिमुख्य को हासिल करने से निजे पारे ना दुईट शक्ति दरकार गोटे हूँ इच्छा शक्ति आ गोटे हूँ क्रिया शक्ति इच्छा शक्ति हूँ जहाँ को सी रखिंट निकटने से हूँ माँ सुभद्रा सी हूँ नारी जातिर सी हूँ प्रतीक मर्यादार सी हूँ अतुलम जत्र तेज सर्वदेव शरीर जम एक तदभूत नारी तेणु सी हूँ जा देवी सर्वभूति सी इच्छा शक्ति इच्छा हो गले सी जो जाग्रत होगशास्त्र अनुसार से कुंडली मूलाधार चक्र रे सर्पिणी शक्ति भाव से रही सी जो जाग्रत हे खाली सी जाग्रत है भगवान शक्तिमान हो गले कि आयुध दरकार से आयुध हूँ चक्र राज सुदर्शन किंतु आठ रखिंट पुणी स्तंभाकार रखिंट यार केतक रही पुराण में रही जे चक्र एभली भाव भगवान सहित संपुक्त कहा जाए जे जेते बले रास लीला कथा हुए भगवान तो आसी लीला करने लीलामय सी तर रास लीला रही शरत रास रही बसंत रास रही रास रही से लीलामय प्रति कार्य लीला आरंभ करें सीना दैनिक नीति नीति कहचे आमर कि सी सब गोटे गोटे लीला और प्रत्येक लीलार अभ्यंतर गोटे सन्देश देवा चाहती मदभक्ता नाम विविध लीला करोमी विविधा लीला मु मोर समस्त कार्यर अंतराल मोर समस्त कार्य मु समस्त मनरे आशा आश्वासना शांति सांत्वना उत्साह एवं उद्दीपना भरीदेबा हूँ मोर लक्ष्य तेणु सी जेतेबेले शुणिले लीलार गाथा को सेतेबेले सी आस्ते आस्ते तरलित हो गले तरलित होकर जेतेबेले स्तंभाकार हो गले सेतेबेले भगवान चाहिले जे मोर इच्छा शक्ति एवं क्रिया शक्ति सबुबले मो निकट रे रहु एवं तांकु नेकिरि तांको निकट रे मध्य से रखिछन्ति चक्र मध्य तांकर भक्त एवं तांकर आयुध ये कथा मध्य कुआ जाइछि आउ केतक थरे कुआ जाइछि जे चक्र उपरे रहिबा फळरे से केतेबेले भाबिदेबे जे गर्व आसीजीव अहंकार आसीजीव तेणु से जो भगवान ये पतित पावन बाना ये गर्वगंजन बाना यार मध्य आउ गोटे नाम अच्छी हूँ गर्भगंजन बाना आपको मध्य अनेक कवि लिखिं माँ कुरु धन जन जौवन गर्भम हरति एवं तार उदाहरण ये नीलचक्र ये थरे गर्व करदे जे मो बिना भगवान किसी करें ना तेणु ताकू तरलित करे गर्व करे ना माँ कुरु धन जन जौवन गर्भम हरति तेणु ये पतित पावन बाना सहित ये मध्य होची गर्वगंजन बाना जो गर्व अहंकार दंभ अहमिका मनीष को पछई नहीं जाए मनीष को ध्वंस मुख को टाणी नहीं जाए तेणु आज विनम्रतार सहित से डाकुंट आलिंगन करुंट पताका को डाकु आताकार विशेषत्व आउ गोटे रही पवन प्रतिकूल बेगर ये उड़ी पारे गोटे पवन चक्र बानार पतित पावन बाना गोटे बानार तीनो तीनोटी नाम किए कहती गर्वगंजन बाना किए कहती नीलचक्र बाना किए कहते पतित पावन बाना आउ किए कहते पादुका कुंडरे आसी एत प्रशस्त थिलाटिए बानाटी जहाँ उड़ी उड़ी आसी पादुका कुंड उपरे पड़ुथिला बोली ए बानार नाम पादुका खिया बाना नील संस्कृतिर नील कलेवर धरी बसी नीलाद्रीनाथ स्वयं जगन्नाथंकर रहस्य अनेक पतित जन को उड़ा उद्धारिबापाई उड़ाई अछ पताका बाहू टेकी तुम्भे देखु चाहू चाहू विपत्ति पड़ुची डका महाप्रभु हे घोर नवघन थाउ जेबे दिन चातक जीवन हराइब समुद्रे बरसी घोर जल राशि चातक बंधु की बोलाइब मोर जीवन आपणकर कृपा भिक्षा करिबापाई फाटी पड़ुची मणिमा आपण कृपा जोठी परिपूर्ण हो रही कृपा को विंची देउछंती मो पक्ष अर्थचह
ए भाव को बिंची दौंती मणिमा मु आपणकर दासानुदास ए भाव को विन्यास करी समय सरी आसी ज्ञानानंद बाबू आज्ञा गोटे कथा हूँ ये ध्वजा जदि कौन प्रकार उड़ब ना पूजा बंद हो संश्लिष्ट जेपर्यंत उड़ूब से पर्यंत ये पूजा चली ध्वजा जदि बहुत लोक जाती कहीं भारत बर्षर विश्वर अच्छा गोटे बाना बांधती मनीष जहाँ मनस्कामना करना पूरण हो जाए जदि बाना टीए बांधि दिखती परंपरा महाप्रभु को बाना बांधार आशा नहीं जातु कालिया कला शांत सबकि परिपूर्ण करेंगे से परा काठर दिए नुहति डाकिले ओ करती ओडिया जातिर जीवंत देवता आसतु समस्ते बड़दाण्ड को जीवा कालिया कला शांत निकट में मानसिक करवा आ तेल लुण संसार रे आमे महाप्रभु निकट में आखि दुईपटा लुह को ओजारी दे आमे मागी बसिबा महाप्रभु अचिर प्रदान करेंगे आउ गोटे अध्याय को आपण मानक स्वागत करी से पर्यंत रहुछु जय जगन्नाथ।